हेलो मिस्टर राहुल जी, कहाँ पे हैं आप? आपको कोई कॉल कर रहा है राहुल जी। कृपया करके अपना जरा सा टाइम निकालिए और कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। हेलो मिस्टर राहुल जी, प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर राहुल जी, कहाँ पे हैं आप? आपसे कोई बहुत ही जरूरी बात करने के लिए आपको कॉल किया है। कृपया करके अपना थोड़ा सा टाइम निकालिए और कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। हेलो मिस्टर राहुल, प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर राहुल, कहाँ पे हैं आप? आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है राहुल जी। कृपया करके अपना थोड़ा सा टाइम निकालिए और कॉल उठा लीजिए राहुल जी, वरना आपका कॉल कट जाएगा। हेलो मिस्टर राहुल, प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।